हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गुड़ की चाय। और आप मेरे वीडियो में पहली बार आए हैं और मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में बताएं आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। गुड़ की चाय फट जाती है, लेकिन जिस ट्रिक से मैंने बनाया है उस ट्रिक से आप बनाएंगे तो आपकी चाय कभी भी फटेगी नहीं और आपको बेहद पसंद आने वाली है। तो इस ठंडी में गुड़ की चाय बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आपको खांसी, जुकाम, कफ जो भी समस्याएं हैं, आपकी ये परेशानियां सारी दूर होने वाली हैं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं। 3 कप चाय बनाने के लिए मैंने 2 कप पानी लिया है और गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे। पानी को गर्म होने देते हैं। जब तक हमारा पानी गर्म होता है तब तक हम अदरक का टुकड़ा 2 इंच, 4 तुलसी के पत्ते लिए हैं मैंने और 2 हरी इलायची। अब इसे हम खरल में डाल के अच्छे से इसको कुचल लेंगे। तो बहुत अच्छे से इसको कुचलना है। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से कुचल लिया है। पानी मेरा गर्म हो चुका है। 2 चम्मच के करीब गुड़ ले रही हूँ। मीठा आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो गुड़ इसमें मैंने डाल दिया है और 1 चम्मच चाय पत्ती, अदरक, तुलसी और इलायची का पेस्ट भी इसमें अब डाल देंगे। जब ये अच्छे से पक जाएंगे तब इसमें हम और सारी चीज़ें ऐड करेंगे। तो इसको हम पकने देते हैं। तब तक हम गैस पे रख देते हैं दूध। तो दूसरे पैन में हम दूध को गर्म करेंगे। तो 2 कप मैंने दूध लिया है। गैस को ऑन करेंगे और दूध को गर्म होने देते हैं। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच शहद। अगर आपको शुगर है तो आप गुड़ की जगह 2 चम्मच शहद डाल सकते हैं। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे। काली मिर्च पाउडर और शहद को हम दूध में घोल देंगे। अब ये घुल चुका है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। दूध हल्का सा ठंडा होना चाहिए, तब इसको हम चाय में ऐड करेंगे। 2 मिनट के लिए मैंने दूध को ठंडा कर लिया है। अब इसे हम चाय में डाल देते हैं। तो चाय को हमें पकाना नहीं है, बस गैस की फ्लेम को ऑन करना है और 1 मिनट के बाद इस गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। इसी स्टेज पर जैसे ही हल्का सा बॉयल आने वाला हो तुरंत आपको गैस को ऑफ कर देना है। अगर आप गैस को ऑफ नहीं करेंगे तो आपकी चाय फट जाएगी। दूध हमारा पका हुआ है, चाय भी पकी हुई है। तब इसको हम छान लेते हैं। चाय मेरी बनकर रेडी है। तो देखा आपने, मैंने चाय भी बना ली गुड़ की और मेरी चाय फटी भी नहीं। इस तरह से आप चाय बनाएंगे तो आपकी चाय कभी भी फटेगी नहीं। ये चाय आप बना के ट्राई ज़रूर करना, आपको बेहद ही पसंद आने वाला है। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक